हेलो दोस्तों, हमारे चैनल पे आपका स्वागत है। आज हम लेके आए एक माइक्रोटेक इन्वर्टर। जो माइक्रोटेक इन्वर्टर है और 1235 का है। ये माइक्रोटेक इन्वर्टर 1235 का, इसमें अलग अलग वोल्ट का आता है। ये 1235 है और ये सोलर प्लस लाइट दोनों में इसमें सिस्टम है। जो ये पॉइंट दिया हुआ बैक की साइड में, ये एक रेड वाला और प्लस का, एक माइनस का, और जो एक बैटरी का वायर दिया हुआ है, ये पिन है इसमें बैक की साइड में। इसमें जो है आउटलोड बार बार आउटलोड बता रहा है। जब लाइट कटने के बाद में इसमें आउटलोड और लाल बत्ती लग जाती है और आउटलोड उसमें नाम आ जाता है डिस्प्ले पे, आउटलोड बता रहा है। तो हम इसको सबसे पहले इसको खोल लिया है। तो उसके बाद में इसमें ब्लोअर के माध्यम से इसको जो रेत है वो उसमें हटाई गई है, इसको साफ़ किया गया है। और इसमें जो ये आईसी हम निकाल दी है। ये जब आउटलोड का ख़राबी आती है, जब ये इस आईसी को बाहर निकाल के इसको अच्छी तरह से साफ़ कर लो, इसकी सफाई कर लो और उसके बाद में वापस लगा के वापस सही कर लो इसमें। तो ये जो आउटलोड बता रहा है वो नहीं बताएगा, इसमें आपको अच्छी तरह से सही हो जाएगा। इसमें जो आईसी में है वो जंग आ चुका है नमी के कारण से। तो आईसी को आप साफ़ करके वापस आईसी को लगा लो, उसके बाद में आप ऑन करके देख लो, ऑन हो जाएगा और आउटलोड भी नहीं बताएगा। ये माइक्रोटेक इन्वर्टर है, जो माइक्रोटेक कंपनी का है, 1235 का है। ये सोलर प्लस लाइट दोनों में से दोनों दिया हुआ है। इसमें एक बड़ा सा ये एलिमेंट दिया हुआ है, ये माइक्रोटेक इन्वर्टर। और जो इसमें एक बड़ा सा एलिमेंट दिया हुआ है और ये आईसी वगैरह लगा है, एक फैन लगा है छोटा सा। और जो बैक की साइड में इसमें 2 पॉइंट लगा है, एक ब्लैक कलर का एक रेड कलर का, ये ऑन हो गया है। और कोई भी इसमें ऑन करके देख लिया हमने, और चार्ज भी जो इसमें है आउटलोड नहीं आ रहा है। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और शेयर करें।